The undercover investigation has been carried out in good faith and in public interest. The organization and the journalist conducting the investigation are in no way associated or aligned with or against any person, political party, organization, entity, institution, religion or religious group named in the video or otherwise. Any reference, direct or indirect, made either to any person, political party, organization, entity, institution, religion or religious group or to any association, proximity, enmity, rivalry, hatred for, to words between any person, political party, organization, entity, institution, religion or religious group is purely for the purpose of the investigation. It should not be insinuated from the contents of the investigation that the organization or the journalist conducting the investigation has done so either to target or at the behest of any person, political party, organization, entity, institution, religion or religious group. References in the video made by the persons other than the journalist conducting the investigation to any person, political party, organization, entity, institution, religion or religious group are the sole prerogative and personal opinion of the respective persons. The organization and the journalist conducting the investigation do not intend to outrage, insult, wound or hurt any religion or the religious sentiments, beliefs or feelings of any persons or class or community while conducting the investigation. Viewers are advised that the videos have been transcribed to the best of our ability. Transcribing is a painstaking process and error-prone work. In case of any error, the video along with the audio should be referred to. Errors, if any, in transcribing are purely bona fide and unintentional. It should be remembered that subtitles are only an aid to the viewing process. Any misrepresentation or deviation of the editorial from the original documentary in Hindi as published on the official website of Cobra Post or error due to translation into vernacular in news stickers, news bands or any other visual element is the sole responsibility of the media channel carrying the story, whether in part or whole. पुष्प शर्मा श्रीमद् भागवत गीता प्रचार समिति के प्रचारक बनकर एबीपी मीडिया ग्रुप के कोलकाता ऑफिस पहुंचते हैं। यहां इनकी मुलाकात एबीपी ईस्ट जोन के रीजनल डायरेक्टर गौतम दत्ता से होती है। दत्ता से पुष्प अपनी पूरी प्लानिंग और एजेंडे के बारे में बताते हैं। इस बीच एबीपी ग्रुप के छत्तीसगढ़, एमपी और झारखंड के मार्केटिंग हेड अनिल नायर भी वहां आ जाते हैं। दत्ता पुष्प को अनिल से बात करने की सलाह देते हैं। जिस एजेंडे के बारे में अभी दत्ता कुछ कहने से इनकार कर रहे थे, अनिल उसके लिए तुरंत तैयार हो जाते हैं। पुष्प शर्मा की बातें सुनकर अनिल ने जो कहा, आप खुद ही सुन लीजिए। एफपी को हम टैकल कर लेंगे, लेकिन मुझे एक और चीज बताइए, जो जैसे जैसे इलेक्शन आएगा तो महीना दो महीना पहले हम लोग थोड़ा ऑफेंसिव हो जाएंगे, तो उस समय जब आपके पैनल डिस्कशन होते हैं या कहीं और पर, तो वो अभी तो नहीं, वो बाद में ही बात करेंगे। वो अभी से कैसा आपको बता सकते हैं, बोलिए इलेक्शन में क्या चाहते हैं? हिंदुत्व के एजेंडे पे थोड़ा बहुत हम काम करेंगे, उस टाइम हो जाएगा। तो सुना आपने अनिल ने क्या कहा। अनिल ने पुष्प को भरोसा दिलाया कि उनका जो भी एजेंडा हो वो वक्त आने पर सब कर लेंगे, वो एबीपी चैनल पर चलवा देंगे। पुष्प के हर एजेंडे को अनिल चलवाने की गारंटी ले रहे थे। बातचीत के दौरान आगे जो बातें सामने आई उसे जानकर आप भी चौंक जाएंगे। मीडिया में कैसे खबरों का खेल चल रहा है, सारा का सारा उजागर हो जाएगा। तो उसमें क्या कॉस्ट पड़ जाएगा मेरे को? वो निकालना पड़ेगा सर, अब दिन में आपको तीन बार लगाना है, चार बार लगाना है, वो देखना पड़ेगा क्या रेट आना है उसका। अच्छा, फिर भी देखो मेरे ख्याल से होना चाहिए सर, आपको 3500 रुपये के आसपास आएगा पर 10 सेकेंड। पर 10 सेकेंड? पर 10 सेकेंड, हाँ। और अगर मान लिया हम लोग डेली के हिसाब से साल भर का करते हैं तो उसमें कुछ आप लोग? हाँ होगा, डेफिनेटली आएगा। साल भर तो नहीं लेंगे हम, मार्च 31 तक ही लेंगे। हाँ ठीक है। और इलेक्शन के टाइम पर फिर? देखो इलेक्शन टाइम पे अगर आप पॉलिटिकल चलाना चाहते हो तो वो साला रेट होता है। नहीं नहीं, वो एक तो होता है पार्टी का दिया हुआ जो प्रोग्राम है,
वो नहीं, एक मैं कहता हूँ एक अंडरस्टैंडिंग के साथ कि आप जैसे आपका पैनल डिस्कशन चल रहा है तो उस समय जो मेरे राइवल्स हैं उनको थ्रेश करना है या ये करना, कहीं कोई एक ब्रॉडर अंडरस्टैंडिंग हो कि हाँ सर वो ये आप बात कर रहे हैं नेक्स्ट ईयर इस टाइम की बात कर रहे हैं। हाँ राइट। अब अगले साल क्या रेट होगा हमें पता है? नहीं रेट को छोड़िए, रेट तो अगर मैं इस साल से रेट पे काम कर रहा हूँ तो अगले साल जो बढ़ जाएंगे तो चलेगा। हाँ वो चलेगा, वो चलता ही है, वो तो कोई बात ही नहीं है क्योंकि जहाँ मैं करवा दूंगा सर वो मैं करवा दूंगा, बिल्कुल हम तो चलाते रहते हैं छत्तीसगढ़ में क्योंकि बॉस को भी ये आईडी में तो हम लोग मास्क कैसे कन्वर्ट करते हैं। हाँ। कभी क्या है सिंपली रेट आपका है हैक है हमारा गवर्नमेंट की रेट है लेकिन मैंने अभी चलाया उसको। हाँ। हमने उसको एक अलग तरीके से निकाल ली बोलोगे चलना चाहिए जैसे फ्रंट पेज जैसे बात पेपरों में होता है फ्रंट पेज प्रीमियम पेजेस होते हैं वो सेम ऐसा होता है, एवरीथिंग इज पॉसिबल। ठीक है तो मुझे बस वही चीज है कि लास्ट के एक महीने दो महीने में तो हम लोग पूरा ताकत लगा देंगे और तीनों स्टेट हमारे ही हैं अभी तक तो हमारी गवर्नमेंट है तो ऑब्वियसली हम नहीं चाहेंगे कि। और फिर अभी क्या हुआ मध्य प्रदेश में जो किसानों वाला मामला हुआ राइवल्स भी लगे हुए हैं पूरी ताकत के साथ तो ये इलेक्शन टाइम है इसमें ड्राइवर सब कुछ निकलता ही रहता कुछ चीज निकल अब ज्यादा निकलेगी। हाँ तो उस समय अगर कोई वो अंडरस्टैंडिंग हो जाए कि आप लोग क्योंकि इन्वेस्टिगेटिव भी कुछ करते रहते हो जैसे कई बार स्टोरीज निकालते हो या कुछ आपके वो लोग चलाते हैं चाहे डॉक्यूमेंट बेस्ड हो चाहे कुछ हो तो उसमें अगर कुछ ऐसे आप रिपोर्टर डिप्यूट कर पाओ जिसमें हमारे राइवल्स को लॉस हो और हमको फायदा हो एवरीथिंग इज पॉसिबल। ठीक ठीक सर वो सब हो जाता है सर ऐसा क्या है स्पेसिफिकली अगर आप उसको पहले बोलोगे तो ये चीज़ ये चीज़ सब मना कर देंगे होने पास धीरे धीरे एवरीथिंग इज पॉसिबल। अभी पहले एएफपी से शुरू करते हैं। हाँ मैं वही कह रहा हूँ ना है ना उसके बाद एक अंडरस्टैंडिंग भी हो जाती है और जो वो वाला होगा उसके लिए आप कहेंगे तो हम बढ़ा देंगे वो एडिशनल होगा वो इलेक्शन से जो एक दो महीने पहले की जो वॉर रूम हमारी तैयारी होती है वो लेकिन वो अंडरस्टैंडिंग में जाएगी वो ब्लैक एंड व्हाइट में तो नहीं आता। ठीक है आपको भी एथिकली सेफ रहना है मुझे भी सेफ रहना है मैं करवा दूंगा सर। और कोई कंपनी हम को बीच में डाल गई क्योंकि आश्रम का डोनेशन का है तो वो ज़्यादा कैश में होता है तो उसको कैसे करना है क्या करना है मैं करूँगा। तो देखा आपने मीडिया की मंडी का यह कारोबारी कैसे पुष्प की हर मांग को पूरी करने के लिए राजी हो गया। पुष्प को विश्वास दिलाते हुए अनिल कहते हैं सर मैंने कहा ना सर एवरीथिंग इज पॉसिबल। इतना ही नहीं अनिल को पेमेंट कैश में लेने में भी कोई परहेज नहीं है। इस शख्स को पता है कि कायदे कानून को कैसे तोड़ा जाता है। कोलकाता के बाद पुष्प की अनिल से अगली मुलाकात छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में होती है। अनिल पुष्प को हर तरह से मदद करने को तैयार भी दिखते हैं। इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट लगा करके ना जो राइवल्स की स्टोरीज निकालनी है उस पे जो अलग खर्चा होगा वो आप मुझे पर्सनल बोल सकते हैं वो पर्सनल लेवल पे है। एकदम अटैक नहीं होगा चीजें धीरे धीरे धीरे।